कभी आपने सुना है कि सैलाब आ गया और रावी के अंदर पानी ना हो। मैं आपको बता रहा हूँ कि लाहौर के ऐसे इलाके या फिर कहें कि मरीद के कुछ ऐसे इलाके, या फिर ये भी आप कह सकते हैं कि मरीद के और लाहौर के दरमियान कुछ ऐसे इलाके हैं जैसे कि फ़रोज़ वाला हो गया, पठान कॉलोनी होगी, राना टाउन हो गया, रचना टाउन हो गया, या फिर ऐसे गार्डन, या फिर अल कबीर गार्डन, या फिर न्यू रहमान गार्डन, या फिर इस तरह की और भी सोसाइटीज़ हैं जो पानी में डूबती जा रही। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या आपको ऐसा लगता है कि अगर रावी के अंदर पानी नहीं है और बाहर जो ऐसे गार्डन के अंदर से एक सैलाबी नहर गुजरती है वो उसके अंदर इतना पानी है कि उसका एक बंद टूट गया, और आपको लगता है कि राना टोन के पास फिरोजवाला के अंदर एक नाला बहता है, उसका एक बंद टूट गया। पूछने पे पता चला कि इसका बंद पहले कभी नहीं टूटा, पिछले कोई 10-12 साल में ऐसा कोई वाकया पेश आया ही नहीं है। एनी शाह बताते हैं कि पहले कभी इस तरह की सूरत हाल नहीं बनी। अब वहाँ पे सैलाब आ चुका हुआ है। अगर वहाँ पे सैलाब आया तो फिर रावी के अंदर पानी क्यों नहीं आया? रीज़न क्या है? मैं आपको रावी की वो पोजीशन दिखा रहा हूँ कि आम दिनों के अंदर भी रावी के अंदर ऐसे ही पानी होता है। हम इसको ना तो निचले दर्जे का सैलाब कह सकते हैं और ना ये कह सकते हैं कि भाई ये सैलाबी पानी है। ये आम पानी है जो कि आम दिनों में आपको रावी के अंदर देखने को मिलता है। इतनी ज़्यादा तादाद में पानी नहीं है कि हम कह सकते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा सैलाब आ चुका हुआ है। अगर रावी की ये सूरत हाल है तो वो जो दो नहरें हैं जिनके बंद टूट गए, आखिरकार उसके अंदर इतना पानी आ कैसे गया? ये पूरा इलाका अगर रावी के अंदर सैलाब होना तो ये पूरा इलाका भर जाता है। और आपको पता है कि ये पीछे उन्होंने छोटे छोटे बंद बांधे हुए हैं। अगर खदशा हो के यहाँ पे सैलाब आ रहा है तो भाई ये बंद मजीद आगे तक जा सकते थे, लेकिन थोड़ा सा एरिया उन्होंने बंद के लिए रखा, बाकी सारा छोड़ दिया। इसका मतलब है कि कुछ ऐसा है जिसके मुतल्लिक आम आवाम को पता नहीं कि आखिरकार माजरा क्या है। रावी का इतना बड़ा एरिया अगर सैलाब का ख़तरा हो तो उसको खाली करवाया जाता है, लेकिन यहाँ पे मैंने देखा है कि मुकामी लोग बैठे हुए हैं, इवन के नीचे गायें भैंसें पानी पी रही हैं और वही आम रूटीन खुरलियाँ उनकी वहाँ मौजूद हैं, छोटी छोटी हवेलियाँ बनी हुई हैं। और ये वो छोटे सा एरिया जिसको बंद करने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन इसको रास्ते में छोड़ दिया गया। ऐसा लगा कि इसको अब बंद करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ ये दिखाया कि रावी का ये मंजर है। असल में बात को आपको सिर्फ एक समझानी थी कि आपको समझ आ जाए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। अभी ये रावी की ये सूरत हाल है। अब हम चलते हैं आगे। आगे कहाँ जाएंगे? जिन इलाकों में पानी मौजूद है और अभी सैलाब के दिन नहीं है, आम रूटीन की बारिश हो रही है। जो सैलाब आया था ना पिछले साल वो सितंबर में आया था, लेकिन आपको बताऊं कि रावी की जो पोजीशन है ना, ये वो पोजीशन है, इसके अगर मजीद पास भी जाऊं तो ऐसी सूरत हाल में देखें अगर ज़्यादा सैलाब हो तो पानी फुल ऊपर आ सकता है, लेकिन नहीं आ सकता। पानी कहीं नीचे है, ना निचले दर्जे का सैलाब है और ना ज़्यादा पानी। ये आम मूल के मुताबिक बहने वाला पानी है। तो ये पुल है दरिया रावी का। हम जा रहे हैं सबसे पहले शदरा की जानब। शदरा से होते हुए मैं आपको वो इलाके दिखाऊंगा जहाँ पे पानी मौजूद है, और उन इलाकों का रावी के साथ कोई लिंक नहीं है। ना रावी का उस तरफ का कोई किनारा टूटा है, ना कुछ हो रहा है कि रावी का पानी वहाँ पे चला जाए और सैलाब हो जाए। उन इलाकों को हम रावी के साथ मैच कर सकते नहीं हैं। तो भाई शदरा मोर हमने पार कर लिया है, इसलिए हम आगे जाएंगे और मैं आपको मज़ीद कुछ ऐसे इलाके भी दिखाता जाऊंगा जहां पे पानी आ चुका हुआ है और लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, और रेस्क्यू ऑपरेशन इतना सुस्त है कि आप यकीन माने कि लोग कह रहे हैं कि पता नहीं है ये कितने अरसे यहाँ पे पानी रहेगा। लोगों की ना लाखों की ज़मीनें बर्बाद होने का खदशा है। अब सबसे पहले ये देखें, यहाँ पे कभी मैंने आज तक अपनी लाइफ में ना पानी नहीं देखा कि मैं यहाँ से गुजरूँ और इन इलाके में पानी हो। ये शदरा से अगर हम जाते हैं ना मरीदगी की जानब, तो रास्ते में सबसे पहले ये आपको पानी नज़र आएगा। इस आबादी के अंदर पानी मौजूद है। ये पानी इतना ज़्यादा है कि आप इसमें खड़े नहीं हो सकते, डूब जाएंगे। इतना ज़्यादा पानी आया कहाँ से? बारिश का पानी तो नहीं इतना ज़्यादा हो सकता। अगर आ ही गया तो इसकी निकासी क्यों नहीं हो रही? आखिरकार वजह क्या है? क्या वजह बनी? ये पूरा इलाका आप देखें। रचना टाउन का इलाका भी इससे आगे आप देख सकते हैं, वो आ जाएगा। लेकिन फिर वक्त ना आप ये देखें, ये अभी मैंने फाटक जो है ना वो पार नहीं किया। हम अभी भी जाएंगे काला शाह काकू की जानब। तो यहाँ पे ये सूरत हाल देखें, ये जीटी रोड के ऊपर मैं मौजूद हूँ, और सबसे पहले मैंने आपको दिखा दी कि ये आबादी का हाल है जहाँ पे इतना ज़्यादा पानी है। पानी कहाँ से आया? ये वो मोहल्ला बेचारे किस तरह लोग बाहर आ रहे हैं। तो मैं आपको ये सारा इलाका तो नहीं दिखा सकता, लेकिन बाहर से दिखा रहा हूँ कि अभी इसकी शुरुआत है। तो अगर अंदर मज़ीद जाऊँ तो कितने मज़ीद घर पानी के अंदर मौजूद होंगे।
तो ये जो सूरत हाल है ना, बहुत एक तरह की ना तशवीशनाक सूरत हाल है। तो हम चलते हैं काला शाह काकू की जानब। तो उससे पहले मज़ीद मैं बात करूँगा, आपने इस चीज़ को गौर से सुनना है और देखना है कि आखिरकार आपको पता चल सके कि ये सैलाबी पानी आया कहाँ से है। आगे चलते भाई। भाई ये सूरत हाल है, ये वो नाला है जो कि फ़िरोज़वाला का नाला कहलाता है, इसका बंद टूटा है। ये फ़िरोज़वाला ना मेरे पीछे जानब है, लेकिन मैं जा रहा हूँ शदरे से मरीदकी की जानब, इसलिए मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। तो ये जो है ना नाला, देखिए इसका पानी का लेवल चेक करें। कुछ लोगों ने ये भी ब्लेम लगाया कि इसके नाले के साथ ना एक पाइप बनाने वाली फैक्ट्री, जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये फैक्ट्री है वो। तो ये मस्जिद का हाल देखिए भाई, बिल्कुल मस्जिद की तकरीबन आधी डूब चुकी हुई है और आधी ऊपर है। तो भाई लोगों ने ये एक ब्लेम किया था कि भाई जो फैक्ट्री है ना, वो सामने आपको नज़र आ रही फैक्ट्री, इसको बचाने के लिए ना बंद तोड़ा गया, लेकिन ये ब्लेम झूठा है। वो फैक्ट्री के अंदर तकरीबन पानी जाने ही वाला, थोड़ा सा यूँ कहें कि एक आधे फुट का फासला रह गया। भाई ये दूसरी जगह मैं आ चुका हूँ, ये आपको नाला दिखा रहा हूँ। इतना ज़्यादा पानी मैंने अपनी लाइफ में कभी भी इस नाले में नहीं देखा। तो भाई यहाँ से आगे वो इलाके हैं जो पानी में डूबे हुए हैं और लोग उनकी मदद के लिए कश्तियों के ज़रिए जा रहे हैं। कुछ लोगों को लेके आ रहे हैं, कुछ खाने पीने का सामान लेके जा रहे हैं। ये जीटी रोड है। अब अंदर की क्या सूरत हाल है, एक नई वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। अभी मैंने सिर्फ मेन इलाके बताए जहाँ पे पानी मौजूद है, और पानी आने की जो वजूहात है ना, उसकी तफसील भी आपको अगली वीडियो में मिल जाएगी कि आखिरकार इतना पानी इन दोनों नहरों के अंदर आया कैसे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया।